तो एक दिन से मैं साउंड टेस्ट कर रहा था, तो मेरे को ये समझ में आया कि इसका जो मीड वॉल्यूम पे जो साउंड क्वालिटी है ना, भाई साहब अलग लेवल का है। 50 से 70 या 80% वॉल्यूम पे जो साउंड आता है ना, क्लैरिटी के साथ जो बेस है, सुपर लाजवाब। 100% वॉल्यूम पे भी बेस है, लेकिन थोड़ा बहुत फ्लैट साइड हो जाता है। लेकिन मीड वॉल्यूम पे भाई तगड़ा, यू कैन गो फॉर इट।